ओडिशा रे भाया के नथिला सो भुवनेश्वर तो आजकल बहुत नुआ जिनस होशा बहुत नुआ जिनस हो भाई भी ये जिन कहीं वाई शुड बी स्टे लैग बिहाइंड इन दिस सो विल ट्राई टू मेक इट एनुअल इवेंट सब वर्ष करने चेष्टा करी एवरी कार इज यूनिक आप गोटे कौ माँ को पचार तो कौ छुआटा भल लगे बड़ ना सान ना मझी आसे कौन पार तो यहाँ से लाइक चिल्ड्रेन तुम ओडिशार गाड़ी गोटे अच्छी मयूरभंज रॉयल फैमिली इनफैक्ट मयूरभंज फैमिली दीटा अच्छी नहीं आउ बरोदार गाड़ी अच्छी उदयपुर गाड़ी अच्छी उदयपुर महाराजा मैं राजा फैमिली यूज करते बरोदार राजा फैमिली यूज करते कितना स्टेट रो गाड़ी अच्छी स्टेट नेट बेसिकली देखा बोले 5टा स्टेट रो 6टा स्टेट रो जो जति सब कलेक्शन सर केवल रॉयल फैमिली यूज करते ना नॉट नेसेसरीली बट मोस्टली यस रॉयल फैमिली गाड़ी प्राय माने एटलीस्ट 80% गाड़ी निश्चय रॉयल फैमिली थी मे बी 20% मे हैव बीन ऑफ नॉन रॉयल फैमिलीज एटा केवल घरे रखिया ना किसी लोकों को व्यवहार करी हम शीत दिन गाड़ी तो गाड़ी किसी एसी न था सो शीत दिन मोर कंफर्टेबल से टाइम चलाचल कर भल लगे आजकल समस्त प्राय एसी अभ्यास हो गला। थैंक यू।